किधर चलते हैं आज? ये रोड किधर जाती है भाई? ये रोड बिल्कुल वाहियात है। हाँ, एक को पैसा ना दिया। इतनी देर से खड़ा हूँ, वो हिला ही नहीं रहा। अरे आ जाओ बस, और कुछ नहीं। क्या फीलिंग आ रही है यहाँ पर खड़े होने की, बयान नहीं कर सकते। वेलकम दी बैक दी वेलकम गाइस, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सबका मेरे एक और नए वीडियो में। चलो चलते हैं, देखते हैं आज देखने को क्या मिलता है। सबको हो रखा है भाई वायरस, खांसी जुकाम वाला। अच्छा, मैं उस दिन उधर मुड़ गया था ना, कहीं से भी कैसे भी निकल जाओ। क्या यार, इधर चलते हैं आज, देखते हैं इधर क्या मिलेगा देखने को। ये रोड किधर जाती है भाई? ये रोड बिल्कुल वाहियात है, पर हमको इधर नहीं आना चाहिए। पहले अपना अच्छे से वीडियो बना लो, उसके बाद फिर बकैती मारते रहो। गलत ही आ गए भाई हम। वाइब्रेट करने वाली सड़क है भाई ये। किस नशे में होके चल रहा हूँ भाई। क्या हुआ? स्पीड फुल कर दीजिएगा, थैंक यू। हाँ, एक को पैसा ना दिया। सिविल लाइन हो के पक चुके हैं यार। देखता हूँ अब किसी दिन हाईवे वाली राइड करूंगा, हाईवे चलूंगा किसी दिन। अब ये वो दिन कब आएगा ये याद नहीं है। ये क्या हो? निकाल भाई, बड़ा ढीला है बस वाला। इतनी देर से खड़ा हूँ, वो हिला ही नहीं रहा। अरे आ जाओ बस, और कुछ नहीं। तबीयत वगैरह सही नहीं है, राइड करने का मन ही नहीं करता है। सुस्ती हो रखी है पूरी बॉडी में, और हो रखा है बुखार, आ रही है खांसी, गला हो रहा है पैट। ना भैया, गला ना बैठे सब कुछ हो जाए चाहे। झेल चुके हैं अभी एक हफ्ता, 15 दिन झेले थे भैया जी गले को। मतलब उस टाइम ठंडी भी ज्यादा थी और हम गलती भी कर रहे थे। कमेंट्री थोड़ा सही से करनी पड़ेगी। I'm about to go off like a weapon, fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession, I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex, haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. You call me a god. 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 लड़के आके बैठे हुए नीचे। आओ थोड़ी देर ऐसे नदी को देखो, सूरज को देखो, चश्मा लगा के। ऐसे मत देख लेना, जल जाओगे। फिर उसके बाद निकल जाओ थोड़ी देर बाद। सामने से देखो नाव आ रही है। उस दिन में ओ कितनी तेज हो गई। स्पीड देखो कितनी पकड़ ली। वाह, चलाने का मौका मिलेगा क्या? अच्छा, क्या फीलिंग आ रही है यहाँ पर खड़े होने की।
हाँ, बयान नहीं कर सकते। रोक के वहाँ से थोड़ी देर तक नज़ारे लेंगे ब्रिज के, फिर उसके बाद अपना वापस चले जाएंगे। अपने को भी वहीं से ब्रिज देखना है भाई, नीचे से। लहर देखो कितनी बढ़िया मारी है। 5000 इंस्टाग्राम पे फॉलोवर हो जाएंगे तो गाइज मैं इधर से, जहाँ पर हीरो की नाव, यहाँ से खड़ा होकर ब्रिज को देखूंगा, नाव पे बैठ के। मतलब जल्दी से 5000 फॉलोवर कराओ इंस्टा पर। मज़ा आया उधर से नाव आती हुई देख के। वापस घुमा ली, देखा? वाह, जो लहर उठी थी वो अभी तक नहीं, यहाँ तक नहीं पहुंची। बताओ इतनी देर हो गई। क्या नज़ारा है भाई। तो देखो वो मोबाइल से वीडियो बनाना है, वो मोबाइल से वीडियो बना रहा है। क्या मैं अटक जाता हूँ बोलते बोलते। ओ उधर ले गए। उस दिन रेस लगी हुई थी, तब उधर से खूब ढेर सारी बैठ के वो चप्पू वाली नाव से आ रहे थे भाई। वो अभी तक चप्पू चला रहा है, वहाँ अभी तक ब्रिज तक नहीं पहुँच पाया। बताओ कितनी देर से। और ये लोग उधर कोने में पहुँच गए। इंजन होने का फ़ायदा। क्या फीलिंग आ रही है यहाँ पर खड़े होने की, हाँ बयान नहीं कर सकते। कट कट। ये कहीं निकले हैं क्या यात्रा पर? भाई वो बैठा बैठा एक ही जगह पे चप्पू चला रहा है क्या? आराम से आओ, मुर्गा भूंजो, खाओ पियो, चले जाओ। थोड़ी देर कैमरा बंद कर दे रहा हूँ। क्या हो रहा है ये? भाई को नहीं जा रही है। Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking. आई होप गाइस आप सबको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा, पसंद आया तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना। चलता हूँ मैं अपने घर। बाय बाय।